वे will live it, Sydney। अबे साले पाकिस्तान ने तो मनाया ही नहीं। तेरे को इस साल का एक काम दिया तो नहीं इसमें गोबर कर दिया कि सबसे आपको कौन सी कंट्री का फायरवर्क्स अच्छा लगा और मेक श्योर यू थ्रो सम कमेंट। न्यू ईयर, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड डे। तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो 2024 की एंड आई विश यू ऑल द विशेस कम ट्रू इन दिस ईयर। एंड चलो आज मैं लेके आया हूं एक छोटी सी वीडियो, छोटी सी थोड़ी सी लंबी है। तो आज हम देखते हैं जो बेस्ट फायरवर्क्स हुआ है लास्ट नाइट। और one of my friend, he has made this video and he just said, can you react on this video? I haven't watched this video, so we will watch together. So it's going to be long, a little bit long video. So we are covering how many countries? This is London, Sydney and Dubai and Hong Kong, and let's see, watch together. तो यार ऐसा है कि मेरे जैसे लोग कुछ होते हैं जो पूरा दिन देख के पूरा दिन जेबीसी खुदाई भी देख सकते हैं। तो यू कैन वॉच दिस। चलते हुए पटाखों को देखते हैं, हाउ ब्यूटीफुल लुक्स लाइक एंड हाउ मच मनी द कंट्री हैज स्पेंडेड फॉर द country people and how much taxpayer money is going in smoke last night. So this different point of view to watching or saying this way, but let's watch interesting video. We start with London Bridge, London का व्यू क्या मस्त लगता है ना बाबा। ये जो भी हॉलीवुड का मूवी बनता है ना या बनता है जिसमें से कुछ डिजास्टर होना होता है या लंदन से स्टार्ट होता है या यही न्यूयॉर्क से स्टार्ट होता है। 3, 2, 1 go। आया what a beautiful man। looks beautiful। वाओ, बोलते रिसेशन आने वाला, इतने पटाखे चला दिए सच्ची में। It looks so beautiful when, especially when you're around there, then you can feel more just watching the screen because I wasn't there, so I don't know, but it looks so nice and pretty। यही दिखाते हैं ना बार बार, घंटा बार बार हर मूवी में। This is a helicopter shot। लंदन चमचमाता हुआ। वाओ, लुक्स नाइस। और ऐसे बोलते कि इंटरनेशनल स्टूडेंट नहीं आ सकते यहाँ पे क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है, बहुत जॉब्स नहीं है। उड़ाया पैसा, देख धमाधम उड़ा दिया, जलाया डॉलर। एनीवे, दिस जस्ट द फन। बाबा कितना टन एमिनेशन फूक दिया रे। चलो यार, ये छोटी छोटी खुशी होती हैं जो कंट्रीज अपनी लोगों को देना चाहते हैं। यू नो, दे हैव मेमोरीज एंड दे वॉच आफ्टर 5 years और लुक एट दिस 2024 व्हेन स्टार्टेड। तो ये मेमोरीज है, इट्स ऑल अबाउट द मेमोरीज। और यू नो, पॉजिटिव वाइब्स कम्स विद न्यू ईयर थिंग्स एंड जैसे यू नो वी ऑलवेज थिंक अगला साल शायद अच्छा हो या अगला साल या उससे अगला साल अच्छा हो। दिस होप keep people alive and motivated। अरे अरे अरे, ये तो बना दिया डूना। चलो आगे देखते हैं किस किस का और बाकी ने क्या किया है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत प्यारा लग रहा है इसमें। पर एक बात ये ना, इन्होंने सारा कुछ यहाँ ही किया ना, मतलब लंदन ब्रिज के पास ही किया हो। लंदन ब्रिज आई हैवंट बीन इन लंदन सारा ना। ये व्हील के पास ही जो ये मेलबर्न में भी था, डॉकलैंड में वो बंद हो गया। वही सेम व्हील दे जस्ट ट्राइंग टू कॉपी फ्रॉम लंदन, पर उसमें थोड़ा सेफ्टी इशू के कारण वो बंद कर दिया गया। द सॉर्ट ऑफ सर्विस फ्रॉम लास्ट फ्यू ईयर्स ड्यूरिंग द कोविड टाइम। वो हिलता था कुछ गिरना। अरे ये तो मूवी लग रहा है, मूवी का शॉट ही लग रहा है। ये क्या है? सिडनी। We will live it, Sydney, the country we live in there। आया, ये तो मजा है। ये दिस इज our bridge, opera house।
मेरे लिए तो सबसे बड़ा फेवरेट यही रहेगा पूरी वीडियो में। पता नहीं क्या डाला और कोई कंट्री का किसका तो देखते आगे। या बाबा लुक एट दिस, ये तो वो जो बच्चों के आते हैं ना उसमें। ये कल सुबह यू नो आई वाज वाचिंग न्यूज़ एंड द पीपल जस्ट बीन डाउन देयर फ्रॉम 9 AM। सारा 9 बजे से बुक कर दिया जो नीचे टू गेट अ बेस्ट शॉट टू और बेस्ट व्यू। आई उड़ा दिया पैसा सारा का सारा। सेंट्रल लिंक वालों से काट लेता है इनका। But anyway, it just looks so nice, looks so beautiful. Whoa, da. क्या मस्त लग रहा था मेरे को, लंदन का भूल ही गया, मेरे दिमाग से भी निकल गया वो। इसके आगे कुछ भी नहीं है, पानी फीका। और इसको फायरवर्क्स से देख, अरे ऐसा लग रहा जैसे मूवीज में दिखाते ना वो VFX लगा के और फ्रेम लगा के। But this is real, not VFX or frame. एक ही लाइन में। If you've been to Sydney, you can imagine this one, how beautiful it looks like now in this frame. कैसा लग रहा है, खत्म ना हो गया। अरे इसको मेरे पास कुछ अवल Sydney, जो वहाँ लोग रहते हैं उनके बुल्ले लग गया होगा साथ में जो रहते हैं आवाज से। चलते बुन more than 5 minutes। धुआं। अरे यार सबसे मेरे को सबसे प्यारा लगा ये लंदन से ज़्यादा तो ये अच्छा लगा मेरे को। Look at that, good work एडिटर। ये तो मेरे को बोला वो जो बच्चों का होता है ना उनका जो चलता वीडियोस उनमें दिखाता है। This is really looks like movie stuff, like movie full on। यार ये पटाखा ऊपर, अरे फट गया। अरे तो लग रहा ऊपर ही आ गया। Nice Australia, you've done really well। चलो आगे देखते हैं आगे और किस का है बाबा आगे। तेरे को बार पूछेगा, हम खुद ही देख सकता हूँ। He's a bit shy to come in front of the camera, so he just like you always did। अरे ये इसका तो पैसा, इसके लिए तो टैक्स देने का कोई मतलब बनता है ना। ये दे दो 2 जॉब का टैक्स का देगा तो ये तो पटाखे देखने का मजा आएगा ना। और तुम ऑस्ट्रेलिया यू रॉक ऑन। चलो आगे अभी तो बाकी का भी देखते हैं, पर ऑस्ट्रेलिया का मैं ये यू नो ऑलवेज you walk on our bridge, you will see 7,000 टन जो एमिनेशन था, जो बारूद फूंक दिया रात को सिडनी में। 7,000 टन। ये किसका? अबे साले पाकिस्तान ने तो मनाया ही नहीं। तेरे को इस साल का एक काम दिया तो नहीं इसमें गोबर कर दिया। सॉरी भाई यार। चलो मूव ऑन। दुबई, बुर्ज खलीफा। फ्रॉम दुबई, हैप्पी न्यू ईयर। भाई ये तो ने गलत किया जो पीछे लगा के ना, मेरे को बताता, मेरे को देखनी चाहिए थे पहले वीडियो। तो मैं क्या ये पूरा दिन तो न्यू ईयर वाले दिन ये 3-4 घंटे कैनवा और फिल्म और में घुस को वो बनाया।
साल का एक काम दिया तेरे को मैंने, उसको बर्बाद। नए साल की पहली वीडियो थी यार। अगर लॉट्स ऑफ पाकिस्तानी फ्रेंड अगर offended, sorry guys, अब just let's carry on, let's go, move on। एक ही गो में बनाता हूँ वीडियो। बुर्ज खलीफा, अच्छा इसमें लोग रहते हैं ना शायद बुर्ज खलीफा के बिल्डिंग में। तो उनको इमेजिन करो उनके चारों तरफ से पटाखे निकल रहे, चारों तरफ आग लगी। ये भी अच्छा है, पर सिडनी मेरे लिए वैसी था। तो अगर आगे इन्होंने आगे कुछ अच्छे अच्छे फोड़े तो लेट्स वॉच। अच्छा लग रहा है। और ऐसा लग रहा है पिलर के ऊपर ना चारों तरफ बांध दिए पटाखे। अरे एक बात है, शेखों के पास पैसे, आई थिंक ये बुर्ज खलीफा बनाया इसीलिए उन्होंने। कुछ हो जाता हो लाइट टाइटल गो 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 गो। नहीं ये बॉलीवुड की फिल्मों की प्रमोशन और पटाखे चलाने के लिए बनाया बुर्ज खलीफा। आई थिंक इट्स द बिगेस्ट टूरिस्ट अट्रैक्शन इन दुबई। अबे और भी चलाओ क्या, सारे इसी पिलर में बांध दिए। ये सही था मैंने किया, सस्ते में निपटा दिया लाइटें लगा के। पटाखे कम और लाइटें ज़्यादा। कितने लोग गए होंगे ना बुर्ज खलीफा की ये फायरवर्क्स देखने को। उसके आसपास तो लाइटें चल रही है ना, उसमें नॉट देयर मेनी फायरवर्क्स लाइक सिडनी डिड। अरे आ गया किंग ऑन हॉर्स। इसका मेरे को ठीक थोड़ा ही ठीक ही है अगर तो। बन की जलेबी। ज़्यादा लाइट्स ही है मतलब ये this one is interesting. Yeah, this one. That one looks cool. खंबा ही लाल हो गया ये तो, सारा पोल ही लग रहा बुर्ज खलीफा। That's pretty good, but I'm still with the Sydney fireworks. ये तीसरा है ना, वैसे चौथा है पर तीसरा ही है ये। Oh, that's cute. आई थिंक पटाखों से ज़्यादा ना ये चीज़ जो ये जो एनिमेशन डाली लाइट के साथ, दिस लुक्स मोर काइंड ऑफ एक्साइटेड टू वॉच। बस इमेजिन करो जो इसमें लोग रहते हैं जो और दे मस्ट बी फीलिंग, उनका विंडो भी शटर हो रहा होगा। अरे ये यार इसमें ना बार बार एक ही चीज़ आ रही है।
जो अभी तो मेरे को जो चाइनीज़ मूवीज आता ना उसमें उनका में जो खुलता वही दिख रहा। हाँ ये अच्छा व्यू लगा, ये वाला अच्छा व्यू, ये अच्छा नीचे द वाटर फाउंटेन्स द वाटर। हाँ ये अच्छा शॉट लिया जिसने। कहाँ से उठाया रे सारा कुछ? अरे स्ट्राइक नंबर भाई है। ये अच्छा पानी का देखो, पानी के साथ मेरे KGF का शॉट ही दिख रहा है। KGF में जो आग लगी ना बाद में वो सेट, ये क्या लग रहा। अब ये बुर्ज खलीफा चौड़ा हो गया ऊपर से नहीं, वैसे लाइट के साथ थोड़ा बिकम लाइट। हांगकांग 3 2 1 गो। ये अच्छा है, ये विजुअल अच्छा लगता है देखने में दूर से। Hey, I have you had a music? अच्छा 2024 ये हांगकांग का। एक बात है यार, ये जो ये मतलब एशियन लोग करते हैं ना, ये पूरा वेरी इनोवेटिव। But I'm still with the Sydney one. Out of this one is the fourth one. Sorry, fifth one. But sorry, he has added music because of due to the copyright, because the original music was there. I can hear the original music, some of. हांगकांग ने अच्छा किया है। वो से गुब्बारे फट रहे होली वाले। ये अच्छा, जैसे उस पर दिखाते हैं ना, उसमें क्या होते हैं क्रिसमस वाली सेलिब्रेशन। हाँ ये देखिए इसी साथ चिंग चिंग चिंग। वाओ, आई थिंक हांगकांग और सिडनी ने अच्छा किया मेरे हिसाब से। तीसरे नंबर पे देगा मैं लंदन, इंग्लैंड वालों ने जो किया। Oh, this state did it, so they must have another states who has done it, but those are most famous one. देख ऐसे चलते पटाखे। बुर्ज खलीफा ने देख खंबे सारा खलीफा के साथ बांध के चला दिए सारे। ये देख, ये लग रहा ना, ये देख फील, ये अच्छा है, ये अच्छा। मैं ये आई रियली लाइक इट, द हांगकांग वन। अच्छा किया, दैट्स गुड वन। लाइन में अरे ऐसा मैसी हो गया ना वो। अरे कुछ भी हो, जब तुम सामने देखो ना तो बहुत लग मजा आता है। अगर वैसे अगर आप डिफरेंट पॉइंट व्यू से देखो कि ये पोल्यूशन फैला दिया, स्मोक कर दिया, और उस प्रोस्पेक्ट में देखेंगे तो इट्स डिफरेंट। बट इफ यू जस्ट वॉचिंग एंड एंजॉइंग एंड जस्ट फील हैप्पी टू वॉच दिस डिफरेंट थिंग इन योरसेल्फ, यू फील व्हाट यू डिड। Yeah, that one's really great. Now I'm confused. Sydney one is good one or this one's good one? Everyone is done fantastic or whatever. ये भी अच्छा shot. ये भी shot का मतलब अरे तो इन्होंने तो पटाखों से नहला दिया सिटी को, ऐसा लग रहा। It's just raining of fireworks.
हांगकांग ने भाई धमाका किया, हांगकांग ने अच्छा किया। नाउ मेरे को थोड़ा सिडनी थोड़ा नीचे आने लग गया।